आप देख रहे हैं देश खबर 24 और वक्त है खबरों का। मध्य प्रदेश के दमोह रेलवे स्टेशन में एक हैरत कर देने वाला नजारा देखने को मिला है। यह नजारा बेहद ही चौंका देने वाला था। दरअसल एक युवक चलते हुए ट्रेन में चढ़ने का प्रयास कर रहा था, तभी उसका पैर फिसल गया और वह ट्रेन के नीचे जा गिरा। इस घटना में सबसे चौंकाने वाली बात यह थी कि पटरी में गिरे इस युवक के ऊपर से ट्रेन गुजरती रही और उसे एक खरोच तक नहीं आई। यह पूरा नजारा स्टेशन में मौजूद लोगों ने अपने अपने मोबाइलों में कैमरे में कैद कर लिया, जो सोशल मीडिया में तेजी के साथ वायरल हो रहा है। दरअसल यह हैरतअंगेज नजारा दमोह रेलवे स्टेशन का है, जहां जबलपुर से होकर जयपुर तक जाने वाली दयोदय एक्सप्रेस ट्रेन पर चढ़ते समय एक युवक फिसलकर ट्रेन की पटरी और प्लेटफॉर्म के बीच फंस गया। इससे पहले कि युवक खुद को संभालता तब तक ट्रेन चल पड़ी और रफ्तार पकड़ चुकी थी। इस दौरान जैसे ही पास खड़े लोगों ने यह नजारा देखा तो उन्होंने ट्रेन में मौजूद लोगों से चेन पुलिंग करने को कहा, जिसके बाद लोगों ने चेन पुलिंग कर ट्रेन को रोक दिया। बता दें कि ट्रेन के रुकने के बाद जब लोगों ने युवक को देखा तो लोग हैरत में पड़ गए, चूंकि युवक को एक खरोच तक नहीं आई थी और वह ट्रेन के रुकते ही उठ खड़ा हुआ। इस घटना का रेलवे स्टेशन परिसर में मौजूद लोगों ने लाइव वीडियो बनाया है, जो सोशल मीडिया में तेजी के साथ वायरल हो रहा है। जल्दी आ जा बाहर।